हेलो गाइस, ये देखिए ये जो बाउंड्री हो रहा है, इस बाउंड्री के अंदर में एक फार्म हाउस बनेगा जिसमें हमारा ये जो रूम बन रहा है इसमें हॉर्स रहेगा और इससे हमारा जो है प्लम्बर का काम भी होगा। इसमें बहुत सारा डिज़ाइन का प्लम्बर का काम होगा। ये आपका जैसे स्टार्ट होगा मैं आपको आगे का वीडियो दिखाऊंगा। और इसमें एक बीच में स्विमिंग पूल बनेगा, वाटर फाउंटेन बनेगा। ये सब टोटल हम दिखाएंगे यहाँ से लेकर आखिरी तक का जितना बाउंड्री आपको दिख रहा है। इसके अंदर में हम वाटरफॉल, स्विमिंग पूल वगैरह सब बनाएंगे। ये आपको अगला वीडियो में दिखाएंगे। अगर आपको अच्छा लगेगा तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करें।